ये बिल्ली अपनी वाइल्ड अपीयरेंस और छोटी पूंछ की वजह से जानी जाती है। आज तक आपने बिल्ली को बड़ी पूंछ के साथ ही देखा होगा, लेकिन ये बिल्ली आपके अभी तक के एक्सपीरियंस को पीछे छोड़ते हुए अपनी छोटी पूंछ के साथ आगे निकल गई है। इनको देखकर तो लगता है जैसे गुस्सा इनकी नाक पर बैठा रहता है, लेकिन असल में ये लविंग, लॉयल और प्लेफुल पेट है। इनको बिल्लियों की गोल्डन रिट्रीवर कहा जा सकता है। ये भी अपने स्वीट और जेंटल नेचर के साथ किसी को भी अपनी तरफ खींच सकती है। इनको अकेला रहना बिल्कुल पसंद नहीं है। इनको हमेशा अपने आसपास कोई चाहिए होता है। जिन लोगों को घूमना पसंद है और वो कोई पेट रखना चाहते हैं तो अमेरिकन बॉबटेल उनके लिए परफेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि बिल्ली की ये प्रजाति आसानी से आपके साथ कहीं भी ट्रैवल कर सकती है।